हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे अम्ब्रोडिल एस सिरप के बारे में, जिसके अंदर अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होता है और साल्ब्यूटामॉल होता है। अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg और साल्ब्यूटामॉल 1 mg होता है। इसकी पैकिंग की बात करें तो 100 ml में आती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 39 रुपीज़ इसका मार्केट प्राइस रहता है। ये खांसी और कफ के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। अगर किसी के खांसी हो रही है, छोटे बच्चे को भी हो रही है, बड़ों को भी हो रही है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। इसको खाने के बाद सुबह शाम लिया जाता है, एक एक ढक्कन। छोटे बच्चों के लिए 5 ml, बड़ों के लिए 10 ml ले सकते हैं आप। बाकी डॉक्टर के दिशा अनुसार ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सिरप है। एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है, जो मार्केट में आपको हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा।